हेलो स्टूडेंट्स, माय सेल्फ बीएस चौहान फ्रॉम सेंट जोसेफ पब्लिक स्कूल टोंक। नाउ टुडे वी डिस्कस फॉर क्लास ए चैप्टर नंबर सेकेंड। नाउ नेम ऑफ चैप्टर इज पावर। नाउ बिफोर इट वी डिस्कस अबाउट द चैप्टर नंबर फर्स्ट। नाउ दिस लेक्चर इज द टू एंड फर्स्ट वी डिस्कस अबाउट द लॉ ऑफ द एक्सपोनेंट्स, लॉ ऑफ द पावर्स। Now here we write the sum law of the exponents first. Is it very simple? Now we are given that a raised to the power m, a raised to the power m. First thing, what is the power? Suppose we write the one number a and whole power suppose m. So here this a, what is the a? A is the base. And this n is called power. That is the clear meaning of base and power. Generally in mathematics, power को हम इस base के ऊपर लेते हैं और power का meaning क्या है वो अपन अभी धीरे धीरे सीख जाएंगे। Okay, now first we write the sum law, sir, first some formulas for the law of the exponent. First we write the a raised to the power m into a raised to the power n. Powers are different, but base are the same. If base are same, then you can write this one a raised to the power m plus n. अगर base same हो, तो powers को आपस में add कर सकते हो। For example, इसी का मैं एक example ले रहा हूँ। 2 raised to the power 3 into 2 raised to the power 4 into 2 raised to the power 1. So answer is 2 raised to the power. Base is the same. So power 3 plus 4 plus it is 1. Answer is 2 raised to the power 5 plus 3, 8. So final answer 2 raised to the power 8. Is it clear? First law. Second law. Second law is now given in numerator and denominator, in fraction form, in rational form. A raised to the power m upon a raised to the power n. This time again base are same. So you can write a raised to the power this m is minus n if m is greater than m. If numerator power जो है, numerator का power अगर greater than है तो हम less than denominator की power को ऊपर shift करें, क्योंकि power को generally हम हमेशा positive form में रखते हैं। इसी को अगर मैं लिखता हूं a raised to the power m upon a raised to the power n equal to 1 upon a raised to the power n minus n. ये उस कंडीशन में लिखना है व्हेन n इज ग्रेटर देन m, जब डिनोमिनेटर का पावर ग्रेटर देन m। तो इट इज क्लियर। इनटू में हम प्लस करते हैं और डिवाइड में हम माइनस करते हैं। ये दो डिफरेंस हैं मेन जो आपको ध्यान में रखने हैं। ओके, नाउ नेक्स्ट पावर ऑफ पावर। कई बार क्या होता है, पावर के ऊपर पावर होती है। सपोज a रेज़ टू द पावर m एंड देन होल पावर 2 raised to the power 3, whole power 4. So what do you mean by this? So start karte hain. A raised to the power already given, then bracket whole power m. So this power and this power just multiply. M into m means A raised to the power m n. That means, jab bhi power pe power ho, kuch nahi karna hai, un sabhi powers ko aapas mein multiply karte jao. Ek se jyada bhi kyun na ho, suppose A raised to the power m, whole power n and whole power again l. So you can write a raised to the power m and l. M and l. This into this and this into this. Bracket को open करते जाइए और powers को multiply करते जाइए। आपके सामने है, यहां तक आपको समझ में आ भी गया होगा। Okay? Now next is again they are this time base are different. A into B and whole power is the n, but power is the same. So you can write this is A raised to the power n into B raised to the power n. It is very simple. Similarly for division form, A upon B, B and A are different, but power is the same. So you can write A power n upon B power n. Now, finally, मैं यहाँ पे ये कहना चाहूंगा कि ब्रैकेट को हमें ओपन करना है अगर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, तो मैंने ब्रैकेट को ओपन कर दिया और पावर जो है वो दोनों के ऊपर हम यूज कर रहे हैं। कभी
आंसर में क्वेश्चन में आता है 2 raised to the power 3 एंड 2 into 5 whole power 2। तो अब ये पावर हम सोचते हैं कि यहां यूज करें या यहां यूज करें, ऐसा कुछ नहीं है। दिस पावर 2 raised to the power 2 into 5 raised to the power 2, ये पावर दोनों पर ही हम यूज करेंगे। ओके, सो दिस टाइम बेस आर नॉट सेम बट पावर्स आर सेम। लास्ट रूल, a raised to the power 1 equal to a। जनरली हम जब भी कुछ लिखते हैं, सपोज मैंने लिखा a, अब आप कहते हैं सर इसकी पावर क्या है, व्हाट इज द पावर ऑफ a, कुछ भी नहीं लिखा है, दैट मीन्स 1, द पावर इज 1, a पावर 1 इक्वल टू a। कई बार हम लिखते हैं 2, बट इट इज नॉट 2, पावर इस पे भी है, विदाउट पावर हम कोई भी नंबर नहीं लिखते, 2 raised to the power 1, बट 1 को अपन लिखने में लिखते हैं। कई बार हम लिखते हैं x, बट इट इज नॉट x, x raised to the power 1, इसका मल्टीपल मल्टीपल कुछ भी नहीं है, लेकिन हम क्या मानते हैं, मल्टीपल इज 1। जहां कुछ नहीं लिखा होता मैथमेटिक्स में, तो वहां पर हम उसको 1 एड कर लेते हैं। सो इट इज क्लियर, a इंटू a इक्वल टू a raised to the power 1। एंड लास्ट a raised to the power 0 equal to 1, इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट, this a power 0 is 1, but how, why a power 0 equal to 1, आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा। जनरली किसी की भी पावर 0 हो हम आंसर 1 लिखते हैं, एक ही जगह अगर मैं 2 भी लिखता हूं, 2 power 0 1, 7 power 0 equal to 1, now 3 upon 5 whole power 0 equal to 1। पावर 0 आप किस पे भी लिख दो, किसी बड़े नंबर पे या अपॉन डिवीजन इनटू मल्टीप्लिकेशन, आंसर इज ऑलवेज 1। अब ऐसा क्यों हुआ, मैं सिंपल मेथड से आपको समझाता हूं। फॉर एग्जाम्पल a अपॉन a, ये पावर इज द सेम, अब पावर को नीचे ले ऊपर ले कोई फर्क नहीं पड़ता, बट वी राइट a अपॉन a इक्वल टू a रेस टू दी पावर, अब मैं इस 1 को ऊपर शिफ्ट कर रहा हूं, 1 minus 1 इक्वल टू a रेस टू दी पावर 1 minus 1, क्या बना 0, means what is the value of a upon a? Value of a upon a equal to a power 0. ये हमने find out किया। और in mathematically हम छोटी क्लासों से पढ़ते हुए आ रहे हैं a upon a equal to, अगर मैं a और a को कट करूं, a by a, a को a से कट किया, आंसर क्या है 1, equation number 2। एक बार हमने find out किया according to rule of law of exponents, a upon a equal to a माइनस a पावर 1 माइनस 1 इक्वल टू a पावर 0, और एक बार हमने कट करके हमने आंसर फाइंड आउट किया होगा, तो दैट मींस ये तो LHS पार्ट तो इक्वल है, सेम a अपॉन a एंड a अपॉन a बोथ आर इक्वल, तो देयर RHS आर आल्सो इक्वल, दैट मींस वी कैन राइट दिस a पावर 0 इज इक्वल टू 1। ये हमने प्रूव भी कर दिया कि हाउ वी कैन प्रूव दैट a रेस टू द पावर 0 इक्वल टू, फर्स्ट यू राइट a अपॉन a इज इक्वल टू a पावर 1 माइनस 1 इक्वल टू a पावर 0, सेकंड राइट a अपॉन a a n n कट इक्वल टू 1, सो a पावर 0 इक्वल टू 1। आल्सो वी राइट 2 अपॉन 2 इज इक्वल टू 2 रेज टू द पावर 1 माइनस 1 इक्वल टू 0, एंड 2 अपॉन 2 2 इनटू 2 इज इक्वल टू कट एंड 1, देन 2 पावर 0 इज इक्वल टू 1, सो इट इज द वेरी सिंपल एंड वेरी इजी, यू कैन प्रूव दैट। इस क्लियर, ओके, नाउ कंटिन्यू, आगे चलते हैं हम। नेक्स्ट इज द कंप्लीट लॉ और रूल ऑफ पावर्स और एक्सपोनेंट्स, द पावर और एक्सपोनेंट्स बोथ आर द सेम थिंग, सो वी सम रूल्स आर डिस्कस, बिकॉज दिस ऑल द रूल्स आर फॉलो इन दिस एक्सरसाइज। ओके, सो कुछ क्वेश्चंस मैंने यहां लिखे हैं जो मैं आपके सामने डिस्कस करना चाहूंगा, इज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नाउ स्टार्ट करते हैं हम लोग। माय फर्स्ट क्वेश्चन, एक्सप्रेस ईच ऑफ द फॉलोइंग एज अ रैशनल नंबर ऑफ द फॉर्म पी अपॉन क्यू। जब भी आप किसी एक नंबर को सिंप्लीफाई करते हो और उसको पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिखते हो, तो एक चीज का हमेशा ध्यान रखना, कभी भी रैशनल नंबर को लोवेस्ट फॉर्म में रखना, उसको मिक्स फॉर्म में या उस फॉर्म में रख सकते हो, लेकिन लोवेस्ट फॉर्म में आप उसको चेंज करके रखोगे, वही आपका फाइनल आंसर होगा।
चलिए स्टार्ट करते हैं सिंपल एग्जांपल से. नाउ हियर गिवन दैट फर्स्ट एग्जांपल. नाउ फर्स्ट क्वेश्चन इज ए रेज टू द पावर. नाउ राइट हियर ए ए रेज टू द पावर माइनस थ्री. ओ सॉरी नॉट ए, इट इज द गिवन फाइव. ए करते हुए चलते हुए आ रहे हैं तो हमारे दिमाग में ए ही चल रहा है. फाइव रेज टू द पावर माइनस थ्री. सो दिस नेगेटिव पावर, मैंने कहा ना पावर को नेगेटिव नहीं रखना, पॉजिटिव. अब इसको पॉजिटिव के लिए क्या करना होगा, तो डिनोमिनेटर में कुछ भी नहीं है तो क्या है वन. सो इज इक्वल टू वन अपॉन, इसको नीचे शिफ्ट कर लेते हैं, दिस फाइव पावर थ्री, इट इज द पॉजिटिव. इज द कंप्लीट. सिमिलरली सेकेंड एग्जाम्पल बी, माइनस टू रेज टू द पावर माइनस फाइव. ब्रैकेट में नेगेटिव नंबर है, पॉजिटिव. देखो पॉजिटिव पे कुछ भी पावर हो आंसर पॉजिटिव ही रहेगा, लेकिन नेगेटिव के लिए थोड़ा सा ध्यान रखना आपको. यहां पे फर्स्ट वी राइट दिस पावर माइनस, इसको मैं पॉजिटिव में कन्वर्ट करता हूं, वन अपॉन माइनस टू होल पावर प्लस फाइव, पावर कन्वर्ट इंटू पॉजिटिव. देन अब ये नेगेटिव साइन है, कोई बात नहीं. पावर्स को देखिए, अगर ये इवन नंबर है तो यू टेक द पॉजिटिव नंबर, और अगर ये ऑड नंबर है तो यू टेक नेगेटिव नंबर. सिंपल. फॉर इवन यू टेक द पॉजिटिव साइन एंड फॉर ऑड यू टेक द नेगेटिव साइन. वेरी सिंपल. एंड इवन एंड ऑड यू नो वेरी वेल. सो वी राइट वन अपॉन, फाइनल आंसर इज द ऑड नंबर, सो आंसर इज माइनस 2 raised to the power 5. It is the answer. Is clear? So this example is complete. Now C example. C is given 4 upon 3 and whole power minus 3. Whole power minus 3 means 4 power minus 3 and 3 power minus 3. Minus को किस पे convert करना? Positive में. Very simple. कुछ भी नहीं करना. इनको exchange कर दो. 3 upon 4. 3 upon 4, now you can write power is the positive. And also you can write 3 power 3 and also 4 power 3. अगर power ज्यादा larger नहीं है, simply है कि अगर आप solve कर सकते हो तो आप easily solve भी कर सकते हो. 3 power 3 means 3 into 3 into 3 and power 4 in 4 into 4 into 4. So write the final answer. Is equal to 3 into 3, 9, and 9 into 3, 27. Similarly, 4 into 4, 16, and 16 into 4 is the 64. 4 into 4, 16. 16 को हमने multiply किया वापस से 4 से, तो आपको answer मिला 64. So 27 upon 64 is the answer of 4 upon 3. होल पावर माइनस थ्री. इसको हमने एक किस फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, रेशनल फॉर्म में. अपना एम क्या था, रेशनल फॉर्म में कन्वर्ट करना, और वही हम करते रहे. यहां पर भी हम रेशनल फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं चाहे तो. इस आंसर को वन अपॉन माइनस को आप ऊपर शिफ्ट कर दीजिए, क्योंकि माइनस हम कभी भी डिनोमिनेटर में नहीं रखते, हम उसको न्यूमरेटर में शिफ्ट करेंगे. और टू पावर फाइव को आप लिख सकते हैं टू इंटू टू इंटू टू इंटू टू, और ये आंसर आएगा वन अपॉन 32. Because 2 raised to the power 5 equal to 32. So final answer is minus 1 upon 32. Easily अगर आपके फॉर्म अगर 100 पावर है तो वो सॉल्व करना बड़ा पॉसिबल नहीं है, लेकिन पावर 5 तक 6 तक 7 तक हम इजीली सॉल्व कर सकते हैं. जहां पे सॉल्व कर सकते हो वहां पे सॉल्व कीजिए. क्लियर. नाउ नेक्स्ट डी, 1 upon 2 raised to the power minus 3. अगेन सेम एग्जांपल, फर्स्ट टेक द पॉजिटिव पावर, उसके लिए इसको ऊपर शिफ्ट करेंगे 2 रेज टू द पावर 3, एंड 2 रेज टू द पावर 3 मींस 2 इनटू 2 इनटू 2. आंसर इज 2 इनटू 2 4, 4 इनटू 2 8 अपॉन 1. इट इज द फॉर्म ऑफ p अपॉन q, इट इज द आंसर. सो सम क्वेश्चंस आर कन्वर्ट इनटू, सम क्वेश्चंस आर गिवन इन पावर्स फॉर्म एंड कन्वर्ट इनटू रेशनल फॉर्म. एंड आल्सो डिस्कस अबाउट द ऑल द फॉर्मूलास, ऑल द लॉ, ऑल द रूल्स ऑफ द पावर्स. एंड आफ्टर दिस also we discuss the some more examples. Okay.